बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि मेरे प्यारे व्यूवर्स बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। और हम लोग भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल से बिल्कुल ठीक हैं। बस वही मौसमी फ़्लो हो रहा है मुझे, और बहुत शदीद गर्मी की वजह से, बहुत शदीद हब्स की वजह से जो है मेरी पक्की यही कंडीशन होती है। हर बार ये सीज़न जो है मेरे लिए बहुत मुश्किल होता है। इंतहा की हवा से गांव में बहुत ज़्यादा हवा रुक जाती है, और अंदर कमरे में तो बिल्कुल बैठा नहीं जाता। बाहर भी ज़ाहिर हब्स होती है, धूप होती है। तो जब हब्स और धूप दोनों हों तो फिर आप सोचें क्या हाल होता होगा। क्या इंसान तो बिल्कुल उबल जाता है। बहुत बुरा हाल है, बहुत ज़्यादा। तो आज जो है वो सुबह से ही मौसम बहुत अच्छा था, बल्कि रात से ही बहुत अच्छा था। बहुत अच्छी बारिश हुई, 11 बजे शुरू हुई और 1:30 बजे तक जो है माशाल्लाह पहले हल्की हल्की फुहार से शुरू हुई, और फिर एकदम इतनी तेज़ बारिश हुई माशाल्लाह, बहुत अच्छी बारिश हो गई। और बहुत ही अच्छा मौसम हो गया। और वो टाइम जब 11 से लेकर 1:30 बजे तक का जो टाइम है ना, वैसे जो रूटीन का टाइम था ना, तो बहुत शदीद गर्मी वाला टाइम था, बहुत शदीद वाला टाइम था। और आज जो है वही टाइम बहुत अच्छा गुज़रा हमारा। तो मैंने जो है आज दिन में, मुझे चूँकि फ़्लू हो रहा था, तो मैंने अपने लिए काले चने का सालन बनाया। बोलना बहुत मुश्किल हो रहा है मेरे लिए। खैर, मैंने ये जो चने हैं सारी रात जो है वो तंदूर में रख दिए थे, और सुबह दोबारा इसे चूल्हे पे चढ़ा दिया ताकि जो कमी बेशी है वो पूरी हो जाए। मौसम चूँकि अच्छा था इसलिए चने जो है हम बना रहे हैं। वैसे अदरवाइज़ गर्मियों में नहीं बनाते। फ़्लू की वजह से और कुछ मौसम की वजह से जो है मैंने वो बना लिए। इसमें मैंने डाले 3 अदद प्याज इसलिए ज़्यादा डाल रही हूँ ताकि थोड़ी सी ग्रेवी बन जाए, क्योंकि बहुत ज़्यादा पतला सूप सा होता है इसका, इसलिए थोड़ी ग्रेवी के लिए, ताकि रोटी के साथ खाया जा सके। 2 टमाटर और 2 ही लहसुन डाले। उसके बाद मैंने इसे हांडी पे चढ़ाया और हांडी को सही गर्म होने नहीं दिया, जिसकी वजह से मुझे ना 10 से 12 मिनट सिर्फ प्याज को फ्राई करने में लग गए। और ये मेरी कंडीशन थी। और ये जो प्याज हैं ये बिल्कुल हिल ही नहीं रहे। बहुत कोशिश की, बहुत तेज़ आग जलाई। खैर 12 मिनट के बाद जो है वो प्याज मेरे फ्राई हो गए। उसके बाद मैंने इसमें लहसुन कूटा हुआ हल्का सा पानी के साथ, तो वो मैंने ऐड किया। साथ ही मैंने इसके टमाटर भी ऐड कर दिए ताकि दोनों की भुनाई हो जाए और टमाटर अच्छे से गल जाएं। ये मैंने टमाटर ऐड कर दिए हैं। अब दोनों की भुनाई होती रहेगी। टमाटर को अच्छे से इसलिए गला रही हूँ ताकि ना सूप में वो फिर बुरे लगते हैं, अच्छा नहीं लगता, और मुंह में आते अगर अच्छे से भुने में ना हो, गले में ना हो। तो इसके साथ मैं ये जो है कैजुअल जो मेरे मसाले हैं, 1 टीस्पून मैंने लाल मिर्च पाउडर, हाफ़ टी स्पून मैंने हल्दी पाउडर लिया है, और 1 टीस्पून मैंने धनिया पाउडर लिया है, और हाफ़ टी स्पून मैंने गरम मसाला पाउडर लिया है। ये सब मैंने अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लिया, आप अपनी मर्ज़ी से डालिए। और नमक जो है मैंने जब चने मैंने उबालने के लिए रखे थे तो 1 टीस्पून नमक मैंने उसी में ऐड कर दिया था, ताकि उसका जो एक तो जायका भी आ जाए उसमें, और दूसरा गल भी जल्दी जाते हैं उससे। तो ये देखें टमाटर जो है हमारे, टमाटर हर चीज़ जो है वो बिल्कुल अच्छे से भुन गए हैं। अब इनकी भुनाई के साथ ही ये देखें अच्छे से भुनने के बाद मैंने इसमें अपने सारे जो ड्राई इंग्रेडिएंट थे, मसाले थे, ये सब मैंने एक साथ ही डाल दिए। वैसे मैं धनिया पाउडर बाद में डालती हूँ, जब मतलब चने वगैरह मैं भुनाई कर रही होती हूँ तब डालती हूँ, लेकिन आज मैंने सब साथ ही डाल दिए थे क्योंकि बहुत लेट हो रहा था, बहुत देर हो रही थी खाने के लिए। यहाँ तकरीबन 10 बजे हम लोग खाना जो है हमारा तैयार हो जाता है दिन का, और हम लोग खा पी के 11 साढ़े 11 बजे हम लोग सोने के लिए चले जाते हैं अपने अपने कमरों में, और तकरीबन 2 बजे तक सोते हैं। उसके बाद नमाज के लिए उठते हैं। ये मैंने कुछ चने जो हैं वो निकाल लिए थे,
वो इसलिए कि इससे मैं कूट के जो है मसाले में ऐड करूँगी, इससे जो है बहुत अच्छी ग्रेवी सी बन जाएगी, थोड़ी थिक सी ग्रेवी बनेगी। इस तरह फिर जो है वो खाना रोटी जो है आराम से खाई जाती है, थोड़ी थिक होती है, वरना अदरवाइज़ तो बहुत पतला सा सूप सा बन जाता है। तो इससे आप ट्राई करें, बहुत अच्छा एक टेस्ट बन जाता है। ये देखें मैंने इसे इमाम दस्ते में मोटा मोटा कूटा है और इसे अब मैं मसाले में जो है वो ऐड करूँगी। इस तरह इससे ना एक मज़े का टेस्ट आता है, बिल्कुल अलग सा टेस्ट आता है और आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत मज़े का बनता है। और इसको मैं जो है थोड़ा सा मसाले के साथ जो है मैंने इसको मिक्स किया मिक्स करने के साथ ही मैंने इसमें चने भी ऐड कर दिए, ताकि जो है चने में तो खैर नहीं जब्स होता मसाला, लेकिन ये है कि थोड़ी सी बनाई अच्छी करके ताकि भुने हुए चने भी निकाल लें थोड़े से, तो उसमें मैंने उसी का पानी ऐड किया। बहुत से लोग ऐसे हैं जो इसका पानी जो है ये वाला चनों का अपना पानी जो है वो फेंक देते हैं और दोबारा से नया पानी ऐड करते हैं, लेकिन असल में तो जो है उसी का पानी इस्तेमाल करें तो वो ज़्यादा बेहतर होता है। और यही है मेरे चनों की फ़ाइनल लुक। आप देख रहे होंगे कितनी इसकी थिक ग्रेवी है और बहुत मज़े का सालन बना था। मैंने इस पर धनिया और हरी मिर्च भी ऐड की थी लास्ट में। मैं आपको नहीं दिखा पाई, इसकी फ़ाइनल प्रेजेंटेशन नहीं कर पाई क्योंकि मेरा मोबाइल जो है वो रूम में था और मैं किचन में थी, तो बहुत तेज़ बारिश हो गई अचानक, तो मैं वहाँ नहीं जा सकी और फिर खाना जो है वो खा लिया हम लोगों ने। तो बहुत मज़े का बना था। और ये जो है मैं आपको सीन दिखा रही हूँ शाम 4 बजे का। बारिश रुकने के 2 घंटे बाद ही आप देखें तो बिल्कुल पानी का नामो निशान नहीं, वरना पूरे जो हमारे सहन में पानी इकट्ठा हो गया था। लेकिन अब जो है वो पानी देखें कई जगह पे जो है जहाँ गड्ढे थे वहाँ पे ही पानी रुका हुआ है, अदरवाइज़ कहीं पानी नहीं नज़र आ रहा क्योंकि पानी बिल्कुल सूख गया था। पानी काफ़ी दिन से बारिश नहीं हुई थी, तो शुक्र है बारिश हुई है अल्हम्दुलिल्लाह और मौसम बहुत अच्छा हो गया। मौसम तो ऐसे ही है जैसे सुबह से था। तो उम्मीद करती हूँ मेरे आज का व्लॉग आपको अच्छा लगा होगा। इंशाल्लाह फिर मिलेंगे एक नए व्लॉग के साथ, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।